जंगल के इस सुकून भरे कोने में एक अजीब और दिलचस्प बात छुपी है, खरगोश के बारे में, जो शायद आप नहीं जानते। हम सब जानते हैं कि खरगोश काफी तेज दौड़ते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि खरगोश अपनी आंखों से घूमते हैं? जी हाँ, खरगोश अपने कान हिलाकर नहीं, सिर्फ अपनी आंखों से ही डायरेक्शन बदल लेते हैं। उनकी आंखें उन्हें 360 डिग्री का नज़र देते हैं। क्या ये बात आपको हैरान करती है? खरगोश अपनी आंखों के इस कमाल के करिश्मे की वजह से हमेशा अलर्ट रहते हैं। एक शिकारी से बचना हो या गाजर की तलाश करनी हो, तो अगली बार जब आप किसी खरगोश को देखें, याद रखिए, वो आपको सिर्फ आंखों से देख रहा होगा, बिना अपने कान हिलाए।